अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैर आफियत से होंगे। देवबंद में CAA के ख़िलाफ़ हज़ारों लोगों की भूख हड़ताल शुरू। सहारनपुर यानी देवबंद में CAA के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए हैं। देवबंद के ईदगाह मैदान में जमीयत उलमा हिंद और पूर्व विधायक माविया अली के नेतृत्व में हज़ारों लोग इस कानून के ख़िलाफ़ भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। प्रशासन ने देवबंद को पूरी तरह पुलिस छावनी में बदल दिया है। धरने में दारुल देवबंद के वरिष्ठ उस्तादों और जमीयत के बड़े पदाधिकारियों ने शिरकत करके सरकार के इस कानून का विरोध किया और कहा कि जब तक ये काला कानून वापस नहीं होगा उस समय तक ये धरना जारी रहेगा। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, द जजमेंट डे को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। इस धरने में ज़बरदस्त नारे लगाते हुए जामिया के छात्रों का समर्थन किया गया और दिल्ली पुलिस की बर्बरता की कड़ी निंदा की गई। शांतिपूर्ण तरीके से जारी धरने को लेकर प्रशासन की सांसें फूली हुई हैं। आला अधिकारी देवबंद में कैंप किए हुए हैं। धरने में दारुल देवबंद के उस्ताद मौलाना हबीबुर रहमान आज़मी, मुफ्ती राशिद आज़मी, मौलाना हकीमुद्दीन कासमी, पूर्व विधायक माविया अली और ज़हीन मदनी सहित हज़ारों लोग डटे हुए हैं। दोस्तों, आपकी राय क्या है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जहां तक हो सके इस वीडियो को